चोपड़ा डेयरी फार्म, विलेज समोरा, करनाल, हरियाणा। हमारे पास एक से एक मुर्रा नस्ल की भैंस अवेलेबल है। जिस भाई ने लेनी हो संपर्क करें 9416217681। हमारे पास HF नस्ल की बढ़िया बढ़िया गाय अवेलेबल है। जिस भाई ने खरीदनी हो संपर्क करें चोपड़ा डेयरी फार्म, विलेज समोरा, करनाल, हरियाणा। चोपड़ा डेयरी फार्म, विलेज समोरा, करनाल, हरियाणा। गाय भैंस खरीदने के लिए संपर्क करें 9416217681। व्हाट्सएप नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर है यही है।